हाय फ्रेंड, दिस इज़ मी अरहम अली फ्रॉम भोपाल। और आज की जो हमारी गाड़ी है वो है स्विफ्ट डीज़ल। ये डीज़ल वेरिएंट है और 2014 मॉडल ये गाड़ी है। और इस गाड़ी में जो प्रॉब्लम है वो ये प्रॉब्लम है कि इसकी जो स्टार्टिंग है वो कुछ ज़्यादा ही लेट है। तकरीबन मान के चलें अपन 20 से 25 सेकंड इसकी स्टार्टिंग लेट है। तो हम इस फॉल्ट को डायग्नोस करेंगे। डायग्नोस करने के बाद हम आपको ये चीज़ बताएंगे कि क्या फॉल्ट था। और इसके साथ एक प्रॉब्लम और है इस गाड़ी में कि इसका जो इंजन है वो बिल्कुल ट्रैक्टर जैसा साउंड कर रहा है। ऐसा साउंड स्विफ्ट का होता नहीं है। मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा कि इंजन कैसा नॉइस कर रहा है। और जब इसका इंजन कंप्लीट हो जाएगा, जब इसका हम फॉल्ट दूर कर देंगे, उसके बाद भी मैं आपको बताऊंगा कि इंजन का साउंड कैसा हुआ, कितना बेटर हुआ। मांग के लाऊंगा। ये गाड़ी जो है देखिए, आप कंप्रेशन नहीं बना रही, कितने देर में ये सेल्फ ले रही है, आप देख सकते हो। ये इतने देर बाद सेल्फ लेके स्टार्ट हुई है, मतलब तकरीबन 40 सेकंड बाद आवाज़ कर रही है। तो इस गाड़ी का जो साउंड है वो आप देख सकते हो। हाँ, इसकी कोक डाल के इसके इंजेक्टर निकालने की ट्राई करेंगे। अगर निकल गए तो ठीक है, नहीं तो फिर हम इंजेक्टर वालों को पुलर बुला के उसका इंजेक्टर निकलवाएंगे। ये देखिए आप, ये इसलिए डालते हैं क्योंकि उसमें सोडा होता है और ये जाके अंदर इसको प्रेशर बनाता है, तो ये निकल जाते हैं। इसलिए हम ये कोक का यूज़ करते हैं। तो हमने हेड ओपन कर लिया। जब इसका हेड खोला तो हमें एक फॉल्ट दिखा। आइए मैं आपको बताता हूँ। इसके जो पिस्टन्स हैं वो वॉल से टकरा रहे हैं, आप ये देख सकते हो। मैं आपको दिखाता हूँ पास करके। ये जो पिस्टन है, ये जो वॉल है, ये देखिए आप, ये हेड के बॉल जो है वो पिस्टन से टकरा रहे हैं। ये इस पे निशान आ गए। तो फॉल्ट यही है, पकड़ो। तो फॉल्ट यही है कि इसमें जो इसके पिस्टन है, लाओ, ये पिस्टन पे भी इसके निशान आ रहे थे। ये जो सफ़ेद सफ़ेद जो देखिए, ये वॉल पे निशान, ये पिस्टन पे जो निशान आए हैं, ये आप देख सकते हैं। जो निशान आया है ये वॉल टकराने के ही निशान है। इस पर भी है और इस पर भी है। और ये देखिए आप, जो वाइट वाइट दिख रहा है, ये वॉल टकराने के निशान है। हाँ, ला भी नहीं रहा। तो कोई भी सामान हो उसको प्रॉपर तरीके से वॉश किया जाता है पेट्रोल से, उसके बाद ही इंजन में फिट होता है। खड़ा करो उसको। सो फाइनली जो हमारे पिस्टन्स हैं वो ब्लॉक में फिट हो चुके हैं। अब हमने इसका हेड जो है वो इंस्टॉल कर दिया है ब्लॉक के ऊपर। पिस्टन्स भी हमारे जो हैं वो इंस्टॉल हो चुके हैं ब्लॉक में। और अब हम इसके बोल्ट कस रहे हैं। सो फाइनली आप लोग देख सकते हो वीडियो में, हम अपना जो HLA और कैप्सूल जिसको बोलते हैं, ये न्यू ब्रांड है। इसको बट ऑयल में डुबो के रखनी पड़ती है। और ये न्यू ब्रांड हम जो है वो गाड़ी में इंस्टॉल कर रहे हैं। इसी की आवाज़ थी, जो फॉल्ट आया था गाड़ी में, जो ट्रैक्टर जैसा साउंड बना रहा था, वो इसी की आवाज़ ही है। जब ये इसमें प्रॉब्लम आती है तो इसमें ये साउंड बनाने लगते हैं। तो अभी हमारा इंजन जो है कंप्लीट हो चुका है स्विफ्ट का। और ये अब हम इसको चढ़ाएंगे स्विफ्ट में। और एक इंजन और ये हमारा क्रेटा का जो चढ़ चुका है, ये भी कंप्लीट हुआ है, आप देख सकते हो।
हमारी गाड़ी हो चुकी है बिल्कुल कंप्लीट और मैं आया हूँ उसकी ट्रायल पे। मैं आपको बताता हूँ ये गाड़ी कितनी चली है। ये देखिए आप गाड़ी देख सकते हो 1,92,000 मतलब लगभग 2 लाख किलोमीटर होने वाली है। और अब मैं आपको उसका इग्निशन ऑन करके बताता हूँ। ये देखिए आप बिल्कुल स्टार्टिंग बिल्कुल नॉर्मल शिफ्ट की तरह है और पहले से अच्छी हो गई। नहीं तो पहले 20 से 25 सेकंड इसकी स्टार्टिंग थी। और स्टार्टिंग के बाद मैं आपको बताता हूँ बोनट खोल के कि इसका साउंड कैसा है। तो लाइट सी इसका साउंड भी चेक करते हैं अपन। ये हमने इसका खोला बोनट और अब इसका आप साउंड देख सकते हो बिल्कुल प्रॉपर स्विफ्ट की तरह होगा, एक नॉर्मल स्विफ्ट की तरह। तो यही मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि एक सही फॉल्ट पकड़ना, सही फॉल्ट डायग्नोस करना, यही प्रॉपर काम होता है और ऐसे ही काम किया जाता है। और ये आप देख सकते हो इंजन बिल्कुल नॉर्मल नॉइस हो गई है। जो पहले ट्रैक्टर जैसा साउंड था वो बिल्कुल क्लियर हो चुका है, बिल्कुल नॉर्मल शिफ्ट की तरह इसका साउंड हो चुका है। और ये हमने लगाया इसका बोनट और एक बार मैं आपको दिखाता हूँ इग्निशन ऑफ करके। इसका देखो आप एसी भी चल रहा है, एसी पे ट्रायल ले रहा है। ये वापस से बंद करी गाड़ी और ये स्टार्ट कर दी। अब मैं इसकी गाड़ी की ट्रायल लूँगा। थैंक यू सो मच, कीप वॉचिंग माई वीडियो एज यूजुअल। और मेरे यूट्यूब चैनल को जाके बिल्कुल सब्सक्राइब कीजिए, मेरे इंस्टाग्राम पेज को बिल्कुल जाके फॉलो कीजिए। आपको ऐसे ही अमेजिंग कंटेंट मिलते रहेंगे, बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। आप लोगों का सपोर्ट मिलेगा तो इससे भी ज़्यादा कुछ अलग कंटेंट मिलेंगे। मैं आपको गाड़ियों के रिव्यूज़ दूंगा, गाड़ी, पुरानी गाड़ी, नई गाड़ी कैसे लेना चाहिए, कैसे रिव्यूज़ होने चाहिए। थैंक यू सो मच।